अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू अवर चैनल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हमारे पास ये एक मोबाइल आया है आईटेल का। ये देखिए, ये जो है ना इसका हम मॉडल चेक करते हैं ये कौन सा है। तो ये देखें इसके जो है ना वो चिट इधर ये बाहर, ये देखिए ये इसका मॉडल है L6006। यानी ये जो है ना वो आईटेल का A48 मॉडल जो है ना वो बनता है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये जो है ना वो एक शॉप वाले का मोबाइल है, उसने मुझे दिया यार ये रिपेयर नहीं हो रहा, इसको रिपेयर करना है। तो ये देखिए जब हम जो है ना वो इसको चार्जिंग पर लगाते हैं तो कुछ जो है ना वो इस तरह का एरर देता है। अभी देखिए आपके सामने जो है ना वो ये मोबाइल में जो है ना वो कुछ एरर आएगा। तो वो कह रहा है यार हमने तो जो है ना वो इसको ट्राई किया मत, लेकिन जो है ना वो ये रिपेयर नहीं हो पा रहा, तो लिहाजा इसको जो है ना वो रिपेयर करके दें। तो मेरे पास ले आया, मैंने जो है ना वो इसको देखा और इसका सलूशन ढूंढा, और मैंने चाहा यार फिर से जो है ना वो वीडियो बना दूँ ताकि हमारे चैनल वालों को भी जो है ना जो ये इसका पता चल जाए। तो ये देख सकें दोस्तों, इस तरह का जो है ना वो ये एरर आ रहा है, मतलब सिंबल आ रहा है इस तरह का बैटरी का। तो इसका सलूशन क्या है, मतलब ये देखिए मैं इसको ना ऑन करके देखता हूँ, तो देखते हैं फिर क्या प्रॉब्लम करता है। चार्जिंग मैंने रिमूव कर दिया, तो अब जो है ना वो ऑन हो रहा है। ऑन करके देखते हैं इसमें क्या जो है ना वो इशू आ रहा है, कौन सा एरर दे रहा है। तो देखिए दोस्तों जो है ना ये मोबाइल ऑन हो रहा है, तो जैसे ही ऑन होता है मैं जो है ना इसको चार्जिंग पर लगा के देखता हूँ ये जो है ना वो क्या एरर दे रहा है। पावर ऑफ पर तो हमें पता चल गया है। तो ये देखें ये कह रहा है हाई बैटरी टेम्परेचर, टेम्परेचर इज़ टू हाई, मतलब ये जो है ना वो हाई टेम्परेचर का जो है ना वो इशू दे रहा है। तो ये देखिए टच भी जो है ना फिर काम नहीं करता जब ऐसा जो है ना वो मसला आ रहा है हमारे पास। तो आज हम जो है ना वो इसको रिपेयर करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भाई हमारे चैनल पर नहीं है उनसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले आपने मोबाइल को ओपन कर लेना है। तो मेरे पास जो है ना वो पहले से ही इसके जो है ना वो सारे स्क्रू जो है ना वो खुले हुए आए थे, तो लिहाजा मैं जो है ना वो इसको ऐसे ही ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने जो है वो इसको ओपन कर लिया। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो इसकी जो है ना वो हालत देख सकते हैं, मतलब किस तरह से जो है ना वो इस पर जुल्म किया गया है। ये देखें यहाँ पर एक रजिस्टर होता है और एक यहाँ पर होता है, और एक यहाँ पर जो है ना वो कैपेसिटर होता है, यहाँ पर डायोड होता है। तो यहाँ पर भी एक कैपेसिटर था। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो इससे रिमूव हुई हैं, तो जिसकी बिना पर ये जो मसला आ रहा है। तो ये देखें चलें कैपेसिटर की तो कोई बात नहीं, कैपेसिटर जो है ना वो ये तीनों इससे जो है ना वो कनेक्टेड हैं, ठीक है, ये तीनों इससे कनेक्टेड हैं। तो ये इसका जो पॉइंट है ये एन टी सी है, मतलब ये जो ना बैट थर्मल का पॉइंट होता है एन टी सी। तो जो है ना वो आज हम जो है ना इसको रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले जो है ना हमने इसकी जी आर लेनी है, मतलब जी आर में जो है ना हमें क्या दिखा रहा है। तो मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको मीटर भी साथ में शो हो। तो देख सकते हैं आपने इसको डेविड मोड पर कर लेना है, मैंने इसको डेविड मोड पर रखा हुआ है। तो हम जो है ना वो इसकी जी आर लेते हैं। तो रेड को आपने ग्राउंड कर देना, और ग्राउंड के साथ ये देखें ये ग्राउंड की वैल्यू आ रही है, और ये देखें बी एस आई पर भी जो है ना वो आ रहा है, मतलब थर्मल की भी जो है रीडिंग वो आ रही है, कम ज़्यादा हो रही है। तो इसकी भी जो है ना ये देखें ये बिल्कुल ओके बता रहा है। तो ये एन टी सी वाला पॉइंट था बीच वाला, तो ये देखें इसके इसमें भी जो है ना वो 0.5 आ रहा है, मतलब 550 के नज़दीक जो है ना वो इसकी रीडिंग आ रही है। तो रीडिंग तो ठीक है, मतलब 1000 के आसपास होनी चाहिए, थोड़ी सी कम है। चलें देखते हैं आगे जो है ना हम क्या कर सकते हैं। तो मीटर को जो है ना मैं साइड पर रख लेता हूँ और देखते हैं इसमें जो है ना वो क्या हमें करना चाहिए। तो मेरे ख्याल से जो है ना ये कि इसके तीनों जो है ना वो रिमूव हुए हैं, इसलिए ये जो है ना प्रॉब्लम है। तो ये देखें एक जो है ना यहाँ पर जंपर भी किया हुआ है, ये शॉप वाले ने ये देखिए यहाँ पर जो है ना वो जंपर किया हुआ है। तो फिर भी जो है ना वो मसला हल नहीं हुआ। तो आज जो है ना हम इसको इंशाल्लाह जो है ना वो रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसको जो है ना वो चार्जिंग पर लगा कर इसकी जो है ना वो रीडिंग लेंगे, तो इसके वोल्ट जो है ना वो कितने आ रही हैं। तो मीटर को मैं जूम आउट कर देता हूँ, कैमरे को मीटर को आपके सामने कर देता हूँ। तो ये मैंने वोल्ट पर रख लिए, और ये देख सकते हैं मैंने इसके 20 वोल्ट पर रखा है, डीसी 20 वोल्ट। तो ग्राउंड को मैंने ग्राउंड कर दिया,
और रेड के साथ जो है इसकी रीडिंग लेते हैं। तो ये देखें चार्जिंग की रीडिंग जो है ना वो वी बैट वाली वो तो बिल्कुल ओके आ रही है। और ये देखिए यहाँ पर 0 0 आ रहा है। और ये देखिए ये भी ग्राउंड है, GND पॉइंट है। तो अब हम जो है ना इसके अंदर बैटरी लगा कर देखेंगे कि जो है ना वो कितने वोल्ट जो है ना वो बना रहा है बैट थर्मल वाला। क्योंकि वहाँ पर जो है ना 1.8 आना चाहिए। जैसे ही 1.8 आएगा तो CPU को कंफर्म जो है ना वो उसी वक्त पता चल जाएगा, वो सेंस कर लेगा कि यार जो है इसका मामला जो है ना बिल्कुल ठीक है। और डिस्प्ले पर जो है ना वो कोई भी एरर नहीं शो करेगा हाई और लो का। तो देख सकते हैं ये GND है और ये NTC है। तो NTC पर 1.8 आना चाहिए था तो नहीं आ रहा। ये देखें ये वी बैट है, यहाँ पर बिल्कुल ओके आ रहा है। तो ये जो पीछे रजिस्टर हैं हम इसको जो है ना वो चेक करते हैं। ये जहाँ से वो रिमूव हुए हैं तो हम उसको देखते हैं वहाँ पर जो है ना वो क्या आ रहा है। तो यहाँ पर भी 0 0 आ रहा है, ये पहले से जंपर किया हुआ है। तो ये देखें दोस्तों, मैं यहाँ पर जो है ना ये देखें यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला है यहाँ पर जो है ना वो कोई भी वोल्ट नहीं बन रहा, लेकिन इसके साथ ही जो है ना वो ये जो दूसरा पॉइंट है यहाँ पर 1.8 वोल्ट बन रहा है। मैं आपको जूम आउट करके दिखाता हूँ, मीटर पर आप देख सकते हैं। तो ये देखें दोस्तों मैंने वहाँ पर लगाया और जैसे ही लगाया तो 1.8 जो है ना वहाँ पर वोल्ट बन रहा है। तो मतलब रास्ता जो है ना वो कटा हुआ है, इसलिए जो है ना वो यहाँ तक जो है ना वो रास्ता वोल्ट जो है ना वो नहीं आ रहा। तो हम जो है ना वो इस पर जो है ना वो इसको हम जो है ना वो कनेक्ट करेंगे ताकि जो ये वोल्ट जो है ना वो यहाँ तक पहुँच सके। तो यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ था जो मेरे ख्याल से 10 के वैल्यू का होगा, तो उससे जो है ना हमारा मसला हल हो जाएगा। ये देखें अभी भी जो है ना वो एरर आया हुआ है। तो हम जो है ना वो एक 10 के का रजिस्टर लेते हैं, तो उसको जो है हम लगा के देखते हैं। तो हम जो है ना वो ये देखें ये हमने 200 के पर मीटर को जो है ना वो सेट कर लिया और हमने एक जो है ना वो रजिस्टर लिया हुआ है, ठीक है, बड़े वाला। चेक करेंगे उसके बाद जो हम छोटा लगा लेंगे बोर्ड के ऊपर। पहले हम जो है ना वो टेस्टिंग करेंगे मतलब ओके हो गया या नहीं हुआ। तो सबसे पहले जो ना हम इसकी वैल्यू चेक करते हैं ये कितने जो है ना वो किलो ओम की है। तो ये 10 के की होगी। ये सही तरह से जो है ना वो अटैच नहीं हुआ। दोबारा मैं इसको लगा कर देखता हूँ। तो ये देख सकते हैं 9.9 मतलब 10 के की जो है ना ये रजिस्टर है। तो हम जो है ना वो इसको लगा कर देखते हैं मतलब हमारा मसला जो है ना वो हल होता है या नहीं होता। तो मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ ताकि जो है ना वो आपको पता चल सके। ये देखें ये आपको नज़र आ रहा होगा। तो मैं यहाँ पर जो है ना वो 10 के की रजिस्टर लगा देता हूँ। थोड़ा सा मैं यहाँ पर ब्रोजा लगाता हूँ ताकि हमारा जो हम जब जंपर लगाएंगे तो इजीली जो है ना वो मीटर लग जाए। तो आप जो है ना वो 10 के की रजिस्टर कहीं से भी ढूंढ के जो है ना वो यहाँ पर लगा देंगे। तो ये देखें मैंने जो है ना वो रजिस्टर यहाँ पर लगा दिया है। मैं इसको थोड़ा सा वॉश कर लेता हूँ। मेरे पास क्लीनर पड़ा हुआ है, इसकी मदद से जो है ना वो मैं इसको वॉश कर लेता हूँ। एक जंपर जो है ना वो रिमूव हो गया, मैं इसको दोबारा लगा देता हूँ। ये रजिस्टर से भी टूट गया है। मैं फटाफट रजिस्टर से भी लगा देता हूँ इसको और दोबारा वहीं जो है वो जंपर कर दूँगा इसको। तो मैं जो है ना इसको लगा दी इधर, थोड़ा सा फिर वॉश कर लेता हूँ। धीरे धीरे जो है ना मैं इसको वॉश कर रहा हूँ यार, पहले भी जो है ना वो जंपर टूट गया।
तो गाइस देख सकते हैं जो है ना वो हमने इसको जंपर कर लिया है। ठीक है, ये हमारी 10K की रजिस्टर है, ये देखिए। तो मैंने दोनों साइड से जो है ना वो जंपर कर दिया है। तो अब हम जो है ना वो हम इसको देखते हैं मतलब कितने जो है ना वो वोल्ट हमें दे रहा है और हमारा मसला हल हुआ है या नहीं हुआ। तो मैं इसको जूम आउट कर देता हूँ, देखिए, और मीटर को भी साथ में रख देता हूँ ताकि आपको जो है ना वो अच्छी तरह से दिख सके। तो ये देखें दोस्तों, मैं इसको चार्जिंग पर लगा देता हूँ और फिर चेक करता हूँ कितने वोल्ट हैं। ये मैंने इसको चार्जिंग पर लगा दिया है। तो अब हम देखते हैं, ये वी बैट है, मतलब ये देखें 3.8 आ रहा है यहाँ पर, और ये GND है, और ये जो है ना वो वी बैट वाला NTC वाला पॉइंट है, बैट थर्मल वाला। तो ये देखें 0.8 वोल्ट जो है ना यहाँ से ड्रॉप होकर जो है ना वो बन गया है। तो मुझे लग रहा है ऐसा जैसे हमारा मसला जो है ना वो हल हो गया। इसकी एक साइड पर 1.8 आता है, ये देखें यहाँ पर 1.8 है, और दूसरी साइड पर वोल्टेज डिवाइडर होकर 0.8 आ रहा है। तो हमारा मसला हल हो गया होगा। तो अभी जो है ना वो मैं इसको देखता हूँ, मतलब मीटर को मैंने साइड पर रख दिया। तो इसको मैं देखता हूँ मतलब हमारा मसला हल हुआ कि नहीं हुआ। तो गाइज़ ये देख सकते हैं जो है ना वो कैसे ये चार्जिंग करने लग गया। मैं इसको ऑन करके भी देखता हूँ, कहीं दोबारा ऑन कर लेता हूँ, फिर जो है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। वीडियो को मैं रोकने लगा हूँ। तो देख सकते हैं जो अब जो है ना वो हमें वो टेम्परेचर का इशू जो है ना वो नहीं आ रहा। तो मैं इसको जो है ना वो चार्जिंग पर लगा कर देखता हूँ। तो ये देखिए ना हमारी चार्जिंग जो है ना वो लग गई है। मैं आपको थोड़ा जूम करके भी जो है ना वो दिखा देता हूँ। तो ये देखें जो है ना वो हमारा चार्जिंग बिल्कुल ओके हो रहा है। एक बार मैं फिर इसकी जो है ना वो स्क्रीन को ऑन करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर जो है ना वो कोई भी एरर नहीं है, कोई भी इशू जो है ना हमें अब जो है ना वो नहीं आ रहा। बिल्कुल जो है ना वो ओके मोबाइल है, चार्जिंग बिल्कुल ओके कर रहा है, कोई टेम्परेचर का जो है ना इशू नहीं आ रहा। तो उम्मीद करता हूँ सब भाइयों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो जो भाई हमारी वीडियो को देख रहे हैं वो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और साथ ही सब्सक्राइब वाले बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।